नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन न्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करा अवेक्स डीएक्स कफ सिरप का रिव्यू। अवेक्स डीएक्स कफ सिरप पॉपुलर मेडिसिन है, आपने से इस्तेमाल भी किया होगा। जानते हैं इसके यूजेस, कंपोजिशन, साइड इफ़ेक्ट्स, प्रिकॉशन और डोसेज के बारे में पूरी जानकारी। ये बहुत पॉपुलर पावरफुल कफ सिरप है। ये बेस्ट एंटी एलर्जिक, एंटीडेसिव और डीकंजेस्टेंट है। ये रोबिन्स रेमेडीज का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। इसका रिजल्ट एक्सेलेंट है। जानते हैं इसकी खासियत। ये सूखी खांसी, एलर्जिक रिएक्शन जैसे कि राइनाइटिस, अर्टिकेरिया, नाक से पानी आना, आँखों से पानी आना, गले में खराश, छींक आना, चेस्ट कंजेशन आदि के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये एलर्जिक कफ का सही और अचूक इलाज करने में कारगर है। ये कफ सप्रेसेंट है, एंटीडेसिव है, एंटी एलर्जिक है। इसे डॉक्टर की सलाह से ले। ये 100 ml की बोतल में आता है। आकर्षक ग्रीन कलर की लेबलिंग है। बोतल फूटने की रिस्क नहीं है। इजी टू यूज और इजी टू ट्रैवल है। यह डिलीशियस मेंथल फ्लेवर में आता है। सनसेट येलो कलर का सिरप है, टेस्टी। इसे बच्चों से दूर रखिएगा, नहीं तो बच्चे पूरी की पूरी बोतल ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों, टेस्ट और फ्लेवर के कारण सभी इसे लेना पसंद करते हैं, जिससे दवाई का कोर्स पूरा होने में सहायता होती है। ये बहुत ही सस्ता है। इसकी कीमत सिर्फ 70 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। दोस्तों, इसे डॉक्टर की सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। देखते अवेक्स डीएक्स कफ सिरप का कंपोजिशन। इसमें है डेक्स्ट्रोमिथार्फन, फेनलेफ्रिन और क्लोरफेनेरामिन मैलेट। डेक्स्ट्रोमिथार्फन ड्राई खांसी की इलाज में कारगर है। क्लोरफेनेरामिन मैलेट एंटी एलर्जिक है। फेनलेफ्रिन डिकंजेस्टेंट है। साइड इफेक्ट है स्टमक अपसेट। ये सामान्य है, हमेशा होता है, ऐसे नहीं। अगर परिस्थिति ज़्यादा गंभीर हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। ये ड्राई कफ, गले में खराश से जल्दी राहत देता है। सीपीएम वाटर आइज, रनी नोज की अचूक सिरप है। इसकी मात्रा है बड़ों में 10 ml सुबह शाम और बच्चों में 5 ml दिन में से 3 बार। बच्चों में डॉक्टर वजन के हिसाब से और आयु के हिसाब से मात्रा तय करता है। ये सेफ है, इफेक्टिव है अगर डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया हो तो। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।